दोस्तों, किसी भी मौसम में अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाना हो, वायरल फ्लू से बचना हो, कई तरह के इन्फेक्शन बरसात सर्दी शुरू होते ही हो जाते हैं। और ये सबसे ज़्यादा पहले इसमें बुज़ुर्ग और बच्चे इन चीज़ों का शिकार होते हैं मौसम बदलने के साथ ही। इसकी सबसे बड़ी वजह रहती है कि उनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है। जी हाँ, रोग प्रतिरोधक क्षमता उनकी कम होती है। तो ये आप लाइट ग्रीन पत्ते देख रहे हैं। जी हाँ, आमतौर पर लोग इसे अजवाइन के पत्ते कहते हैं। इन पौधों में कभी फूल नहीं आते, लेकिन ये अजवाइन के पत्ते नहीं हैं। इसको मैक्सिकन मिंट लीफ कहा जाता है। मैंने कई बार पहले भी वीडियो इस पे बनाया हुआ है। जी हाँ, इंडियन बोरिज के नाम से भी इसको जाना जाता है। शोभा के लिए अब इसको लोग घरों में भी लगाते हैं। जी हाँ, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ पॉल्यूशन को भी ये दूर करता है और कम देख रेख में ये पौधा पल और बढ़ जाता है। तो मैं आपको पूरी बात इसलिए बता रहा हूँ कि आज से कुछ साल पहले कटिंग से मैंने इसको लगाया था और आज मेरे पास ये पौधा भरा पड़ा है, क्योंकि रोज़ाना मैं इसका इस्तेमाल भी करता हूँ और मेरे अपने जो कई हैं उनके घर में भी ये पौधा भर गया है, क्योंकि बहुत आसानी से ये पल और बढ़ जाता है, कटिंग से लग जाता है। ये सारी चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ कि आप भी समझ लें। नर्सरी से जाके आमतौर पर लोग इसको अजवाइन का पत्ता ही कहते हैं, ये कहकर भी मांग सकते हैं। लगा लें, फूल इसमें कभी नहीं आते। जी हाँ दोस्तों, खुशबू इसकी अजवाइन जैसी होती है और इसकी तासीर, इसका असर, इसके फ़ायदे भी अजवाइन जैसे ही होते हैं। पेट से जुड़ी विकार को दूर करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है, गले की खराश, सर्दी, ज़ुकाम, खांसी सब में इस्तेमाल इसका आप करें, सब में फ़ायदा मिलेगा। रोज़ाना इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इनके 4 पत्ते तोड़ के किसी भी सब्ज़ी में मिला के पका सकते हैं, चाय बनाकर पी सकते हैं, काढ़ा बनाकर ले सकते हैं। सुबह खाली पेट से पत्तों को ऐसे ही कच्चा चबा सकते हैं, क्योंकि टेस्ट भी इसका अच्छा है। तो ये है मैक्सिकन मिंट लीफ। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं दोस्तों, स्किन के हेल्थ के लिए भी अच्छा है। जी हाँ, आप देख लें। और क्या बताऊँ आपको, वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको ज़रूर शेयर करें। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और अच्छी लगी हो जानकारी तो इसे ख़ास लोगों में ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।